एसिड रेन, हैवी इंडस्ट्रीज और ट्रैफिक जो है इट रिजल्ट इन इमिशन ऑफ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड। और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड की जब सैचुरेशन होती है एटमॉस्फेयर के अंदर, और इन केस ऑफ प्रेसिपिटेशन वाटर की सूरत में, ये जो ऑक्साइड्स हैं ये वाटर के साथ इंटरेक्ट करके सल्फ्यूरस एंड सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं या नाइट्रस एंड नाइट्रिक एसिड बनाते हैं। जब ये बारिश ज़मीन पर आती है तो इसको एसिड रेन कहते हैं। एसिड रेन जो है उसकी पीएच 2.1 तक हो सकती है, और ये जब ज़मीन पर पड़ती है तो ज़मीन की जो पीएच है उसको चेंज कर देती है। सो ज़मीन की फर्टिलिटी कंप्रोमाइज़ होगी, प्लांट्स डैमेज होंगे एंड प्रॉपर्टीज़ को भी इसी तरीके से नेगेटिवली इम्पेक्ट करेगी।